हेलो मॉर्निंग स्टूडेंट्स, टुडे वी विल टेक वन मोर टॉपिक ऑफ चैप्टर 5 व्हिच इज द फंडामेंटल यूनिट ऑफ लाइफ सेल. ओके, सी प्रीवियसली वी हैव अंडरस्टूड टू पार्ट ऑफ द सेल, दैट इज सेल मेम्ब्रेन एंड सेल मेम्ब्रेन ओनली वी हैव अंडरस्टूड एंड सेल वॉल. वी नो वेरी वेल इट इज एनिमल सेल एंड इट इज प्लांट सेल. इन प्लांट सेल वॉल इज प्रेजेंट, while in animal cell, cell wall is absent. So we have understood about the cell wall and cell membrane. Today we'll understand about the nucleus. See, nucleus is present in both animal cell as well as plant cell. Let us understand about the nucleus. See, if you want to get idea about any part of the cell, then you should know its location. Okay? From location only you will get idea ki what we should write in the short note of the nucleus. See, this is the nucleus of animal cell and it is the nucleus of plant cell. Tell me which shape it is. Shape of the nucleus is round shape and where it present? Middle, at the center. So mainly nucleus in the cell, it is round in shape and present at the middle. Now listen, this whole is nucleus, but whatever membrane, this is a membrane, or we can say envelope. Envelope present surrounding the nucleus, it is called nuclear membrane. What is it? Nuclear membrane. See, simple. Whatever thing present outside is called membrane. See, this membrane is present outside the cell, so it is called cell membrane. This membrane present outside the nucleus, so it is called nuclear membrane. Okay, now let us go further. This nuclear membrane have many pores through which the material from the cytoplasm enters into the nucleus. You might be thinking what kind of material. देखो, मैं आपको सिंपल प्रोसेस समझा दूं कि our body is made up of billion of cell, ठीक है? अब जब हम फूड खाते हैं, then food is digested in our stomach and small intestine. So in small intestine, whatever protein, vitamin, carbohydrate and lipid present in the food, they absorb. अब ये protein, vitamin, carbohydrate, lipid मतलब fat, ये डाइजेस्ट हो गया, अब्सॉर्ब हो गया, लेकिन उसके अंदर से एनर्जी बनाने के लिए हम क्या करते हैं? रिस्पायर, यानी हम ऑक्सीजन लेते हैं. अब वो ऑक्सीजन ये प्रोटीन कार्बोहाइड्रेट लिपिड में मिक्स होके बनाता है एनर्जी. क्या बनाता है? एनर्जी. और ये जो एनर्जी बनती है, ये बनती है साइटोप्लाज्म में. हर एक सेल के साइटोप्लाज्म में ये एनर्जी फॉर्म होती है. आगे हम डिटेल में समझेंगे साइटोप्लाज्म के टॉपिक में. तो अब साइटोप्लाज्म में ये सारे प्रोटीन कार्बोहाइड्रेट विटामिन लिपिड ये एब्जॉर्ब होके एनर्जी में कन्वर्ट होते हैं, ठीक है? तो ये सारा मटेरियल न्यूक्लियस को भी चाहिए. तो न्यूक्लियस के अंदर ये मटेरियल जाएगा कैसे? बाहर तो क्या है? न्यूक्लियर मेम्ब्रेन. सो दिस न्यूक्लियर मेम्ब्रेन हैव मेनी पोर्स. पोर्स दैट मीन्स माइन्यूट होल which are present in the nuclear membrane through which material from the cytoplasm enter into nucleus. See, on the skin also we are having many pores through which we perspire. ठीक है, हमें जो पसीना आता है वो पोर्स के थ्रू बाहर निकलता है, लेकिन हमें वो पोर्स दिखते नहीं है. तो सेम काइंड ऑफ पोर्स आर प्रेजेंट ऑन द न्यूक्लियर मेम्ब्रेन थ्रू विच मटीरियल फ्रॉम द साइटोप्लाज्म ट्रांसफर इनटू द न्यूक्लियस. ओके, नाउ nucleus contain thread like structure that is called chromatin material. It is called chromatin material. Now at the time of cell division, this chromatin combined to form chromosome. See, chromosome look like S shape, aisa hota hai chromosome, theek hai? To ye jo maine show kiya, wo kya show kiya hai? Chromosome. On the chromosome, two things are present, DNA
एंड प्रोटीन. ओके, सी इनसाइड द न्यूक्लियस क्रोमेटिन मटेरियल इज प्रेजेंट. क्रोमेटिन मतलब थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर दैट यू आर एबल टू सी, इट इज कॉल्ड क्रोमेटिन मटेरियल. बट एट द टाइम ऑफ सेल डिवीजन दिस क्रोमेटिन मटेरियल कंडेंस. कंडेंस का मतलब कंबाइन होना, एंड दे फॉर्म क्रोमोसोम. दिस क्रोमोसोम, देखिए क्रोमोसोम है, दिस क्रोमोसोम हैव डीएनए एंड प्रोटीन. सी डीएनए स्टैंड फॉर डाइऑक्सी न्यूक्लिक एसिड. ओके, लेट मी एक्सप्लेन अबाउट द डीएनए. सी डीएनए ऑफ एवरी पर्सन इज डिफरेंट, बट डीएनए ऑफ डॉटर एंड सन इज सेम एज देयर फादर. यानी आपका डीएनए आपके फादर से सेम होगा. अब डीएनए अगर बात करें तो एक टाइप की जन्म कुंडली है. हम बड़े होंगे तो हमारे हाइट क्या होगा, वेट क्या होगा, कलर क्या होगा, ये सारी की सारी चीजें डीएनए में स्टोर होती है. इन डिटेल वी गोइंग टू अंडरस्टैंड लेटर ऑन. लेट अस मूव फर्दर. सो न्यूक्लियस इज सराउंडेड बाय मेम्ब्रेन विच इज कॉल्ड न्यूक्लियर मेम्ब्रेन. न्यूक्लियर मेम्ब्रेन हैव मेनी पोर्स थ्रू विच मटीरियल फ्रॉम साइटोप्लाज्म एंटर इन टू न्यूक्लियस. नाउ न्यूक्लियस हैव थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर दैट इज कॉल्ड क्रोमेटिन. एट द टाइम ऑफ सेल डिविजन दिस क्रोमेटिन कंडेंस टू फॉर्म क्रोमोसोम, एंड ऑन द क्रोमोसोम व्हाट प्रेजेंट? डीएनए एंड प्रोटीन. ओके, नाउ फंक्शन ऑफ द न्यूक्लियस. इट हेल्प इन सेल्यूलर रिप्रोडक्शन. देखो हम छोटे से बड़े हो जाते हैं, हमारे हैंड्स बड़े होते हैं, माउथ बड़ा होता है, लेग बड़ा होता है, तो ऐसा कैसे होता है? सी इन अवर बॉडी एट एवरी प्लेस वी आर हैविंग सेल्स. सो दैट सेल, इन दैट सेल, सी दिस इज अ सेल. सो इन दैट सेल दिस इज अ न्यूक्लियस. फर्स्ट ऑफ न्यूक्लियस डिवाइड. न्यूक्लियस इससे डिवाइड होता है. देखो द न्यूक्लियस डिवाइड एंड इट फॉर्म टू न्यूक्लियस. इट फॉर्म टू न्यूक्लियस. See, check it out. From this single nucleus, two nucleus has been formed. तो उसका मतलब एक सेल में से दो सेल बने. This is called cellular reproduction. ठीक है? तो जब तक nucleus divide नहीं होगा, तब तक सेल form नहीं होंगे. So, nucleus help in cellular reproduction. See, our growth is also depend on cellular reproduction. Whenever we are child, at that time cellular reproduction is very fast, that's why we grow very fast. But whenever we become adult, gradually it slower down. देखो अब आप 18 या 21 years के हो जाओगे, फिर आपकी height बढ़ेगी नहीं, ठीक है? लेकिन जब आप छोटे हो 1 to 18 years तक आपकी height बढ़ती ही रहती है. क्यों? क्योंकि हमारे body में cellular division बहुत fast होता है. लेकिन जब हम 18 या 20 years तक पहुँचते हैं, ठीक है, तो अब हमारी हाइट नहीं बढ़ती, वो सेल्यूलर डिवीजन स्लो हो जाता है, बंद नहीं हो जाता, स्लो हो जाता है. फिर जैसे हमारी एज हम 40-50 क्रॉस करते हैं तो और वो स्लो हो जाता है. इसे आप देखना, जो 40-50 क्रॉस करते हैं उनके चेहरे पे रिंकल्स आ जाते हैं, झुर्रियां आ जाती है. वो झुर्रियां इसलिए आती है क्योंकि वहां पर सेल्यूलर डिवीजन स्टॉप, यानी सॉरी स्लो हो गया है. जब एकदम सेल्यूलर डिवीजन स्टॉप हो जाता है तो इंसान एक्सपायर हो जाता है. See, let me tell you one more fact about the cellular division. See, you know very well our blood is also made up of many cells. Red blood cell, white blood cell and platelets. You might be surprised to hear this. After every 3 months, our blood get replaced. यानी हर 3 महीने के बाद हमारे blood के सारे cell मर जाते हैं और नए cell आते हैं. इसका मतलब after every 3 months, we are having new blood. ओके, सो दिस इज सेल्यूलर डिवीजन. ये सब सेल्यूलर डिवीजन से ही होता है. न्यू ब्लड आने के लिए भी सेल डिवाइड होके नए सेल बनने चाहिए, जिसमें कौन हेल्प करता है? न्यूक्लियस. इट हेल्प टू डिटरमाइन डेवलपमेंट एंड कैरेक्टरिस्टिक ऑफ द सेल. यू माइट बी थिंकिंग कि सेल्स आर प्रेजेंट एवरीवेयर इन आवर बॉडी. ओके, सेल्स आर प्रेजेंट इन आवर नोज, प्रेजेंट इन आवर आईज, ओके, प्रेजेंट इन आवर हैंड्स, ओके, प्रेजेंट इन आवर टंग. बट सी, if cells are present everywhere, then function of every cell is same or it is different?
it is different. So every type of cell are same or they are different? They are also different. अब जब cell divide होता है तो cell जो बनते हैं, अब ये cell की जो characteristic है यानी उनका function, वो कौन डिटरमाइन करता है? न्यूक्लियस. कौन डिटरमाइन करता है? न्यूक्लियस. जैसे टंके सेल है, व्हाट विल बी इट्स फंक्शन? टू टेस्ट. इफ इट इज सेल ऑफ द नोज, व्हाट विल बी इट्स फंक्शन? टू स्मेल. सेल ऑफ द ईयर, टू हियर. सो दैट कैरेक्टरिस्टिक इज डिटरमाइंड बाय द न्यूक्लियस. ओके, सो लेट अस टेक क्विक रिकैप. Tell me, what is the shape of nucleus? Round. Okay? And where it present? Middle. It actually present at the middle of the cell. Lekin plant cell mein middle mein nahi hota hai. Hum baad mein discuss karenge. Okay? Second, the membrane present surrounding the nucleus is called nuclear membrane. Okay? It is surrounded by envelope called nuclear membrane. And nuclear membrane have many pores. Pores kis liye hote hai? So that material from cytoplasm enter into nucleus. It has many pores which help in transferring material. Okay? After the nucleus contain thread-like structure that is called chromatin. It is called macromolecule. Macro का मतलब बड़ा. Macromolecule chromatin. अब ये जब chromatin combine होते हैं, कौन से time पे? Cell division के time पे. Then what they form? Chromosome. Nucleus contain macromolecule chromatin. Chromatin is made up of DNA and protein. Okay? Chromatin have DNA and protein. At the time of cell division, chromatin condense. And condensed form of chromatin is called chromosome. What is the function? Simple. It help in cellular reproduction. And nucleus determine characteristic and development of the cell. Okay? Go through it. Let us understand about the chromatin and chromosomes in detail. See, you know very well that this chromatin material is present inside the nucleus. Okay? You know very well that chromatin is what? Macromolecule. Yani, nucleus ke andar sabse bada jo molecule hai, that is chromatin. And you can see easily, it is fiber-like structure. So, fiber-like structure present in the nucleus, it is called chromatin. Or we can say macromolecule present in the nucleus, it is called chromatin. Now, at the time of cell division, as I had explained in previous question, at the time of cell division, this chromatin, dekho, ek chromatin aise hota hai aur ek aisa hota hai. This chromatin fuse or condense, we can say. Condense, that means to combine. This chromatin combine and it form chromosome. What is it? Chromosome. Now these chromosome mainly have two things, DNA and protein. Okay, that's it about the chromosome. Say chromatin is macromolecule present in nucleus. It has thread like structure. Chromatin is made up of genetic material called DNA and protein. This is called genetic material. Later on we'll discuss ke why it is called genetic material. Normally chromatin is not visible, but at the time of cell division it condenses to form chromosome. If you see this chromatin material under the microscope, it might be not visible because it is very microscopic, yani bahut hi chote hote hain. But whenever they condense to form chromosome, they can be seen under the microscope. See, that thing though we have studied in previous question. The main topic is DNA. What exactly this DNA is? और हम क्रोमोसोम को क्यों बोलते हैं कि क्रोमोसोम हैविंग जेनेटिक मटेरियल. ओके, सी फुल फॉर्म ऑफ डीएनए इज व्हाट? डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड. ठीक है, मैं आपको पहले थोड़ा सा आइडिया दे दूं. सी डीएनए, फंक्शनल कंपोनेंट ऑफ द डीएनए इज जीन्स. सी जीन्स इज वेरी इंपॉर्टेंट थिंग. दिस जीन्स कैरी ऑल द इंफॉर्मेशन. अभी देखो जैसे कोरोना वायरस का चल रहा है, तो हमारे गुजरात ने
गुजरात के जितने भी बायोलॉजिस्ट या जेनेटिक इंजीनियर्स हैं उन्होंने ये वायरस की जेनेटिक सीक्वेंस फाइंड आउट कर दी है। अब आप सोचो कि जेनेटिक सीक्वेंस से हमें क्या मालूम चलता है, चलो मैं आपको समझाता हूँ। जैसे कोई भी पर्सन है उसके सेल के न्यूक्लियस के अंदर होता है क्रोमोसोम और क्रोमोसोम के ऊपर होता है डीएनए। ये डीएनए के अंदर आपके हर एक कैरेक्टर स्टोर होता है। जैसे आप फ्यूचर में मतलब बड़े होंगे तो आपकी हाइट, वेट, कलर, आपको शायद कोई डिसीज होगा नहीं होगा, ठीक है, सारी की सारी चीजें इस डीएनए में स्टोर होती है। दैट्स व्हाई डीएनए इज कॉल्ड कुंडली ऑफ द सेल, ठीक है। तो इन्होंने क्या किया कि वायरस की सारे के सारे डीएनए सीक्वेंस फाइंड कर ली। अब आप सोचोगे इसका क्या यूज होगा, क्योंकि सिंपल लॉजिक है, अगर ह्यूमन को अगर हमें मारना है तो हमें पहले ह्यूमन को समझना पड़ेगा कि उसका कौन सा ऑर्गन कमजोर है और जिसको मारने से ह्यूमन मर जाएगा। हम मालूम है कि ह्यूमन का ये जो नेक वाला पार्ट है उसको दबा दो क्या होगा, ह्यूमन खलास हो जाएगा। तो वैसे ही वायरस तो दिखता नहीं है, तो वायरस की जेनेटिक सीक्वेंस हमें ये मालूम चलता है कि वो उसका ऐसा कौन सा कमजोर पार्ट है कि जिसको मारने से वायरस मर जाएगा, और वो पार्ट जान लेने के बाद उसमें से क्या बना सकते हैं, वैक्सीन। इसीलिए जीन्स हर एक लिविंग ऑर्गेनिज्म के लिए इंपॉर्टेंट है, वेदर इट इज माइक्रो ऑर्गेनिज्म, वायरस, बैक्टीरिया, फंगाई, कुछ भी, और मैक्रो ऑर्गेनिज्म यानी बड़े से बड़े ऑर्गेनिज्म हम। क्यों? क्योंकि डीएनए के अंदर जीन्स होते हैं और जीन्स के अंदर सारी इंफॉर्मेशन होती है। सी दिस डीएनए कंटेन जेनेटिक इंफॉर्मेशन विच इज नेसेसरी फॉर डेवलपमेंट ऑफ द सेल, ओके? जैसे कि हमारे बिगिनिंग में जब भी सेल डिवीजन होता है, चाहे वो सेल टंग का हो, ईयर का हो, नोज का हो, वो दिखता एक ही जैसा है, लेकिन जैसे वो मैच्योर होता है उसका फंक्शन चेंज होता है। वो फंक्शन किसकी वजह से चेंज होता है, जो जीन्स डीएनए में प्रेजेंट होता है उसकी वजह से। जैसे टंग का जो सेल है उसके न्यूक्लियस में जो डीएनए होगा उसके अंदर कौन से जीन्स होगा, टेस्ट का। ईयर का जो सेल होगा उसके न्यूक्लियस में डीएनए होगा, उसमें कौन सा जीन्स होगा, सुनने का, ठीक है। तो ये जीन्स होता है, इट कंटेन जेनेटिक इंफॉर्मेशन विच इज नेसेसरी फॉर द डेवलपमेंट ऑफ द सेल। ये सब मैच्योर हो जाएगा सेल तो सेल का फंक्शन क्या होगा वो कौन डिसाइड करता है, जीन्स, ओके। फर्दर मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग विच इज डिटरमाइंड बाय द जीन्स इज जीन्स कंटेन जेनेटिक मटीरियल दैट इज फीचर्स पास फ्रॉम पेरेंट्स टू चाइल्ड। ये बहुत इंपॉर्टेंट मटीरियल है। देखो मैं आपको एक सिंपल लॉजिक बताऊं कि ह्यूमन की बात करें तो जब भी रिप्रोडक्शन होता है तो एक क्रोमोसोम मदर से मिलता है और एक क्रोमोसोम मिलता है फादर से। ये क्रोमोसोम दोनों कंडेंस होते, कंबाइन होते हैं और फिर जो बच्चा पैदा होता है उसके अंदर मदर के भी डीएनए आते हैं और फादर के भी डीएनए आते हैं। इसकी वजह से जो बच्चा पैदा होने वाला है उसमें कुछ कैरेक्टर मदर के होते हैं, कुछ फादर के। आप भी देखना कि आपके अंदर कुछ कुछ कैरेक्टर आपके मदर के होंगे। जैसे कि मैं आपको बताऊं कौन से कैरेक्टर चेक करने हैं। देखो कभी कभी आपके दिमाग में भी क्वेश्चन आता होगा कि सब ह्यूमन की दो आंखें हैं, एक नाक है, ठीक है, 32 दांत अगर हो तो, ठीक है, फिर भी सबका फेस अलग अलग क्यों होता है। अब मैं आपको बताऊं, देखो जब भी कोई क्रिमिनल का स्केच आर्टिस्ट स्केच बनाता है ना तो वो क्या पूछता है कि उसका फोरहेड है उसका शेप कैसा, मुस्टेच है तो उसका शेप कैसा, बियर्ड है तो उसका शेप कैसा, चीक है तो उसका शेप कैसा। ये हमारे सबके शेप डिफरेंट है जिसकी वजह से हमारा सबका लुक अलग अलग आता है। तो वैसे ही सपोज आपके फादर का जो फोरहेड का डीएनए है वो आपके अंदर आया तो आपका फोरहेड आपके फादर के जैसे दिखेगा। वैसे सपोज आपके फादर की आईज ब्राउन है, उसका डीएनए आपके अंदर आया तो आपकी आंखें भी कैसी होगी, ब्राउन कलर की। ऐसा जरूरी नहीं कि फादर के कैरेक्टर ही चाइल्ड में आते हैं, मदर के भी आते हैं, ठीक है। वैसे अगर फादर की हाइट का कैरेक्टर जीन्स अगर आपके बॉडी में आ गया डीएनए तो आपकी हाइट भी आपके फादर के जैसी होगी, बड़ी छोटी जो भी है। तो दैट मीन्स डीएनए कंटेन जेनेटिक मटीरियल दैट
दैट मीन्स जेनेटिक मटेरियल दैट मीन्स फीचर्स, फीचर्स का मतलब हाइट, वेट, कलर, सेल स्ट्रक्चर, दैट पास फ्रॉम पेरेंट्स टू चाइल्ड. और इवन आई वॉन्ट टू टेल यू कि वॉट एवर जीन्स वी आर हैविंग इन आवर बॉडी ना, जिसको मैंने आपको बताया कि जैसे हमने कोरोना वायरस की जेनेटिक सीक्वेंस फाइंड कर ली, वैसे हमने ह्यूमन के जीन्स की भी जेनेटिक सीक्वेंस फाइंड कर ली है. 3-4 साल पहले एक प्रोजेक्ट कंडक्ट हुआ था डेथ वॉट्स ह्यूमन जेनोम प्रोजेक्ट, जिसमें हमने ह्यूमन की सारी डीएनए सीक्वेंस फाइंड कर ली है. अब आप सोचोगे कि इससे क्या हेल्प मिलेगी, मैं आपको बता दूं क्या हेल्प मिलेगी. जैसे जनरली क्या होता है कि पेरेंट्स को अगर डायबिटीज है तो चाइल्ड को डायबिटीज होने के चांसेस बढ़ जाते हैं. ऐसा इसलिए होता है कि पेरेंट्स से डायबिटीज का जीन्स वो चाइल्ड में आता है और उसकी वजह से उसको डायबिटीज हो सकता है. तो हम ये इंफॉर्मेशन का क्या यूज कर सकते हैं, हम ये काम कर सकते हैं कि जब चाइल्ड का डेवलपमेंट हो रहा है तो चाइल्ड के क्रोमोसोम के अंदर से अगर हम ये डायबिटीज का जीन्स रिमूव कर दें तो चाइल्ड को कभी भी डायबिटीज होगा नहीं. इससे ह्यूमन जेनोम प्रोजेक्ट काम में आता है. अब आप सोचोगे सर ऐसा अगर कर सकते हैं तो हम ऐसा क्यों ना करें कि सपोज चाइल्ड के अंदर हम अमिताभ बच्चन की हाइट चाहिए तो अमिताभ बच्चन का डीएनए ला के क्रोमोसोम में डाल दो, है कि नहीं. अगर सपोज हमें आईज ऐश्वर्या राय जैसी चाहिए तो ऐश्वर्या राय के आईज का डीएनए डाल दो, ठीक है. बॉडी सलमान खान जैसी चाहिए तो उसका डीएनए डाल दो. पॉसिबल ये चीजें? हाँ ये पॉसिबल है. हम लैब में हमें जैसा ह्यूमन चाहिए वैसा हम पैदा कर सकते हैं. दैट इज कॉल्ड ह्यूमन क्लोनिंग. क्लोनिंग कहते हैं ऐसे क्लोनिंग, बहुत सारे साइंटिस्ट ने क्लोन किया हुआ है, बहुत सारे साइंटिस्ट ने किया हुआ है, लेकिन उसके बाद क्लोन के ऊपर बैंड हो गया था. यानी अब कोई भी कंट्री का साइंटिस्ट वो क्लोन नहीं बना सकता, क्योंकि सिंपल है, हम इंडिया वाले हैं तो अच्छे अच्छे क्लोन बनाएंगे, गांधी जी बनाएंगे, जवाहरलाल नेहरू. पाकिस्तान वाले क्या करेंगे, ओसामा बिन लादेन, ऐसे टेररिस्ट के क्लोन बनाएंगे. तो इसी के लिए उसके ऊपर बैंड है. सो वॉट आई एम ट्राइंग टू एक्सप्लेन कि जिस जीन्स प्रेजेंट, द जीन्स और डीएनए प्रेजेंट ऑन द क्रोमोसोम, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट थिंग. इट पास ऑल जेनेटिक इंफॉर्मेशन एंड जेनेटिक मटेरियल. ओके, लेट अस टेक विथ रिकैप. सिंपल, ए क्रोमोसोम, वेर इट इज प्रेजेंट इनसाइड द न्यूक्लियस. What is structure? Thread like. Chromatin condense, that means chromatin combined, and they form what? Chromosome. On the chromosome, what thing present? DNA and protein. Okay? Now DNA what? Deoxyribonucleic acid. Or deoxy. See, अलग अलग read करना है. DED, OX or oxy, ribonucleic acid. Deoxyribonucleic acid. DNA के अंदर दो चीजें होती है, जेनेटिक इंफॉर्मेशन, जेनेटिक मटेरियल. जेनेटिक इंफॉर्मेशन दैट मींस इट इज नेसेसरी फॉर द डेवलपमेंट ऑफ द सेल, यानी कौन सा सेल कौन सा फंक्शन करेगा उसके लिए. और जेनेटिक मटेरियल मतलब वो मटेरियल जो पेरेंट्स के फीचर्स चाइल्ड में आते हैं. ओके, सो दैट इज ऑल अबाउट द क्रोमेटिन एंड क्रोमोसोम्स. ओके, गो थ्रू इट. Let us discuss two more questions. What is prokaryotic and prokaryote? See, you might be thinking ki, who was the first organism which came on the earth? Yani, pehle kaun sa organism earth pe aaya? Theek hai? Ye story bahut lambi hai. Big Bang theory se start hua hai. Pehle kya tha? Ki, hamara jo bhi universe hai, वो कंडेंस फॉर्म में था, यानी छोटा सा था, लेकिन उसके अंदर बहुत सारे गैसेस भरे हुए थे. ठीक है, अब देखो गैस कैस क्या होता है कि गैस एक्सपांड होता रहता है, लेकिन जब उसको एक्सपांड होने की जगह नहीं मिलती है तो ब्लास्ट कर देता है. जैसे आप बलून में एयर ब्लो करते हो तो बलून क्या होता है, एक्सपांड होता है, लेकिन उसकी स्पेस से ज़्यादा जब आप एयर डालने जाओगे तो क्या हो जाएगा, ब्रस्ट, ठीक है, फूट जाएगा. और सपोज जैसे कि बर्थडे बलून होता है, उसके अंदर हमने चॉकलेट्स ये सब चीज़ें डाली होती है,
जब उसको फोड़ते हैं तो वो चॉकलेट और सब चीजें क्या होती है, बिखर जाती है। वैसे बिगिनिंग में हुआ था, यूनिवर्स के यानी यूनिवर्स के अंदर बहुत सारे गैसेस थे, वो कंटिन्यूसली एक्सपांड होते रहते थे। अब ड्यू टू ब्लास्ट दैट इज कॉल्ड बिग बैंग, दैट ऑल द मैटर प्रेजेंट इन द यूनिवर्स दे जस्ट स्कैटर, यानी सब फैल गई, जितने भी स्टोन्स सैंड मेटल्स है सब फैल गया। और धीरे धीरे क्या होगा कि जहां जहां पर स्टार्स थे, स्टार का ग्रेविटेशनल पुल ज्यादा होता है तो उसके सराउंडिंग ये सारा मैटर ने घूमना चालू कर दिया, ठीक है। जैसे कि ये हमारा सन है तो उसके सराउंडिंग ये सब मैटर ने घूमना चालू कर दिया। अब छोटे छोटे स्टोन थे, कंबाइन होकर बड़े स्टोन बनते गए, वैसे ही बड़े बड़े स्टोन बनते गए और सेंटर में जो था स्टार वो हमारा सन बना और बड़े बड़े स्टोन क्या बने, प्लैनेट्स। लेकिन उस टाइम पे सन अपने एडल स्टेज पे था, यानी उसके अंदर टेम्परेचर बहुत ज्यादा था, तो हमारा अर्थ जो अभी है वैसा नहीं था, वो उबलता हुआ था, इट वॉज कंटिन्यूसली बॉइलिंग। सो एट दैट टाइम नो मैटर वॉज इन द प्रेजेंट ऑफ सॉलिड फॉर्म, एवरीथिंग वॉज इन द गैसियस फॉर्म, और वी कैन से मैग्मा इन द मोल्टन स्टेट। जैसे वॉल्केनो से जो लावा निकलता है जिसको मैग्मा कहते हैं, वैसी पिघली हुई सब चीजें हमारे अर्थ में थी। लेकिन धीरे धीरे सन का टेम्परेचर डाउन होता गया और हमारा अर्थ का टेम्परेचर भी डाउन हो गया धीरे धीरे धीरे। सबसे पहले मैंने भी आपको जैसे समझाया कि कोई भी सेल है, देखो कोई भी सेल उसके अंदर क्या होता है, न्यूक्लियस, और आजू बाजू क्या होता है, साइटोप्लाज्म। अब न्यूक्लियस के अंदर भी हमने समझा, इनसाइड द न्यूक्लियस देयर इज क्रोमेटिन मटेरियल, ऑन द क्रोमेटिन मटेरियल वी टू थिंग्स आर प्रेजेंट, डीएनए एंड प्रोटीन। तो सबसे पहले जो डीएनए है वो बना, क्या बना, डीएनए। अब डीएनए बना उसके बाद तुरंत न्यूक्लियस नहीं बन गया था, डीएनए बनने के बाद धीरे धीरे सेल बना। सबसे जो पहला सेल बना इट वॉज द सेल ऑफ बैक्टीरिया, सेल ऑफ बैक्टीरिया। तो अर्थ पे सबसे पहले आए हम मान सकते हैं कि बैक्टीरिया आए हैं, लेकिन इनमें क्या था, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं था। चलो तो हम बाद में समझेंगे। फिर धीरे धीरे क्या हुआ कि उसमें डेवलपमेंट आता गया, सेल थोड़ा डेवलप हुआ, फिर धीरे धीरे यूनिसेल्यूलर ऑर्गेनिज्म आए, अमीबा पैरामीशियम, फिर मल्टी सेल्यूलर ऑर्गेनिज्म धीरे धीरे आए, और ग्रेजुअली अर्थ पे जितने ऑर्गेनिज्म है वो इसी प्रोसेस के थ्रू आए हैं। अब ये पूरी प्रोसेस क्या है वो अभी हमारा टॉपिक नहीं है, दैट विल अंडरस्टैंड लेटर ऑन, बट व्हाई हैड एक्सप्लेन ऑल दिस थिंग बिकॉज हियर वी आर ट्राइंग टू अंडरस्टैंड प्रोकैरियोटिक एंड प्रोकैरियोट्स। सी प्रो मीनिंग ऑफ प्रो इज व्हाट, प्रिमिटिव और प्राइमरी, क्या, प्राइमरी, एंड कैरियोट्स दैट मीन न्यूक्लियस। सो दोस ऑर्गेनिज्म व्हिच आर हैविंग प्राइमरी लेवल न्यूक्लियस दे आर कॉल्ड प्रोकैरियोट्स, ऑर्गेनिज्म हैविंग प्राइमरी लेवल न्यूक्लियस इज कॉल्ड प्रोकैरियोट्स। आप सोचो कि प्राइमरी लेवल न्यूक्लियस का मतलब क्या, देखो हमारे ह्यूमन सेल में अभी हमने पढ़ा, ह्यूमन सेल में जो न्यूक्लियस होता है, न्यूक्लियस के सराउंडिंग एक मेम्ब्रेन होता है, दैट मेम्ब्रेन इज न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, ठीक है। अब जिस सेल के न्यूक्लियस में न्यूक्लियर मेम्ब्रेन प्रेजेंट है वो सेल वेल डेवलप बोला जाता है, और जिस सेल के न्यूक्लियस में न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं है उसको प्राइमरी लेवल का बोला जाता है। लाइक इन बैक्टीरिया न्यूक्लियर मेम्ब्रेन इज एब्सेंट, ओके। सो ऑर्गेनिज्म हैविंग प्राइमरी लेवल न्यूक्लियस एंड न्यूक्लियर मेम्ब्रेन इज एब्सेंट इज कॉल्ड प्रोकैरियोट्स। सो चलो अब हम एक बात समझते हैं कि अगर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं हुआ तो क्या होगा। चलो ये मैंने जो सेल ड्रॉ किया हुआ है, मुझे एक बात बताओ, ये जो यहां पर है अंदर ये क्या है, साइटोप्लाज्म, ठीक है। अब न्यूक्लियस के अंदर भी लिक्विड होता है, अगर मैं ये न्यूक्लियर मेम्ब्रेन हटा दूं तो क्या होगा, साइटोप्लाज्म न्यूक्लियस के अंदर मिक्स हो जाएगा, क्या हो जाएगा, मिक्स। तो देखो मैं आपको थोड़ा समझाता हूं, ये सेल है, ये साइटोप्लाज्म, और सेल के अंदर का ये लिक्विड। अब ये जो है वो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है, ठीक है। अगर मैं न्यूक्लियर मेम्ब्रेन को हटा दूं तो क्या होगा, साइटोप्लाज्म पूरे न्यूक्लियस के अंदर के लिक्विड के साथ मिक्स हो जाएगा, वही चीज होती है बैक्टीरिया के अंदर।
ओके सो सच न्यूक्लियस इज कॉल्ड न्यूक्लियॉइड. हम इसको प्रॉपर न्यूक्लियस नहीं बोल सकते, क्यों? क्योंकि वेल डेवलप्ड न्यूक्लियस नहीं है. इसके अंदर साइटोप्लाज्म और न्यूक्लियस के अंदर के लिक्विड का मिक्सचर होता है. सो दैट न्यूक्लियस वी कॉल न्यूक्लियॉइड. व्हाट इज इट? न्यूक्लियॉइड. बिकॉज न्यूक्लियो प्रोटीन इज फाउंड इन मास फॉर्म, यानी अंदर का मटेरियल एक दूसरे के साथ मिक्स हुआ होता है. एग्जाम्पल बैक्टीरिया एंड ब्लू ग्रीन एल्गे. सिंपल प्रोकैरियोट, दैट मींस द ऑर्गेनिज्म व्हिच हैव प्राइमरी लेवल न्यूक्लियस. उसका प्राइमरी न्यूक्लियस दैट मींस व्हाट? न्यूक्लियर मेम्ब्रेन एब्सेंट. सो इफ न्यूक्लियस इज प्राइमरी मेम्ब्रेन सो और प्राइमरी लेवल सो वी कैन नॉट से इट हैज न्यूक्लियस. सो इट इज कॉल्ड न्यूक्लियॉइड. This is the figure of bacteria. Okay. Example: bacteria in blue-green algae. Next important question: Viruses are lifeless until they enter a living body. Explain. Okay. Virus के बारे में तो भी आप बहुत कुछ जान रहे हो. ठीक है? देखो सब सारे के सारे virus एक type के protein के बने होते हैं. उनके surrounding के protein का layer होता है. क्योंकि हमारे cell के surrounding कौन सा layer होता है? Cell membrane. क्या होता है? Cell membrane. लेकिन वायरस के सराउंडिंग ऐसा कोई भी सेल मेम्ब्रेन होता नहीं है. ये सेल मेम्ब्रेन है जो हमें जिंदा रखता है हर एक सिचुएशन में. लेकिन वायरस के सराउंडिंग ऐसा सेल मेम्ब्रेन नहीं होता है. इसीलिए जब ये वायरस बॉडी के बाहर होता है, ह्यूमन बॉडी के बाहर होता है, जैसे ह्यूमन बॉडी है, ह्यूमन बॉडी के बाहर ही अगर वायरस है तो डेड होता है. क्या होता है? डेड. क्योंकि ये वायरस है खुद अपने आप फूड का अरेंजमेंट नहीं कर सकता, इसलिए कैसा रहता है? डेड. लेकिन जैसे ये वायरस ह्यूमन बॉडी के अंदर एंटर होता है तो ह्यूमन के बॉडी के थ्रू उसको फूड मिलना चालू हो जाता है, तो इसलिए बन जाता है अलाइव. तो इसलिए बोल सकते हैं कि वायरस इज अ लिंक बिटवीन लिविंग एंड नॉन लिविंग. क्यों? क्योंकि वो जिंदा भी होता है और मरता भी है. जैसे बॉडी के बाहर होता है तो मरा हुआ है, जैसे बॉडी के अंदर आया जिंदा हो गया. ठीक है? सो वायरस डज नॉट हैव मेम्ब्रेन, दैट इज सेल मेम्ब्रेन. सो इट इज डेड व्हेन इट इज आउटसाइड द लिविंग बॉडी. व्हेनेवर इट इज आउटसाइड द लिविंग बॉडी इट इज डेड. बट व्हेन इट एंटर लिविंग बॉडी, अ लिविंग बॉडी वर्क एज मेम्ब्रेन एंड वायरस बिकम्स अलाइव. जैसे वायरस बॉडी के अंदर एंटर होता है तो ये जो हमारा बॉडी है वही उसको प्रोटेक्ट करता है. क्या करता है? प्रोटेक्ट. अब सिंपल लॉजिक, हमें जो काम की चीज है हम उसको प्रोटेक्ट कर रहे हैं, तो क्या होगा? वायरस का डेवलपमेंट होगा और वायरस मल्टीपल होंगे, यानी ज्यादा से ज्यादा वायरस हमारे पूरे बॉडी में फैल जाएगा. अब धीरे धीरे हमारा पूरा बॉडी का जितना भी फूड है वो वायरस खा जाएगा, कुछ बचेगा नहीं, तो हमारा बॉडी खलास हो जाएगा, यानी हम मर जाएंगे. यही कोरोना वायरस में हो रहा है. ठीक है? वो बाहर, अगर बॉडी के बाहर है वो ज्यादा टाइम से जिंदा नहीं रह सकता. नहीं, अगर वो हमारे हैंड पे आ गया, नोज पे आ गया, हेयर पे आ गया, तो इसके थ्रू उसको फूड मिलना चालू हो जाता है, तो वो वहां पर क्या रहता है? जिंदा रहता है. अब जैसे ही दूसरे के कांटेक्ट में आएगा तो वो वहां से दूसरे बॉडी में एंटर होगा और वहां पर भी वो अपनी पॉपुलेशन बढ़ाएगा. इसलिए बोला जाता है कि वायरस बाहर रहता है तो उसको बाहर रहने दो, नहीं उसको अपने बॉडी के अंदर लाने के लिए घर से बाहर मत निकलो. क्योंकि अगर वायरस बॉडी के बाहर है तो उसके आजू बाजू सिर्फ प्रोटीन है, ये प्रोटीन के ऊपर तो थोड़ा अल्कोहल ज्यादा डालो तो प्रोटीन टूट जाएगा, वायरस मर जाएगा. इसलिए हम सैनिटाइजर जो यूज करते हैं उसके अंदर अल्कोहल ज्यादा होता है. वैसे इसके ऊपर ज्यादा धूप आए तो भी ये प्रोटीन टूट जाता है और वायरस मर जाता है. नहीं, याद रखना, वायरस हमारे बॉडी के अंदर भी, बॉडी के अंदर धूप डालो तो वायरस मरता नहीं है, क्योंकि बॉडी हमारा उसको ऑलरेडी फूड दे रहा है. सो इट्स वेरी इजी. वायरस डज नॉट हैव मेम्ब्रेन, दैट्स व्हाई इट इज डेड व्हेनेवर इट इज आउटसाइड. But when it enters living body work as a membrane and virus becomes alive, जिंदा हो जाता है. So membrane play important role in defining function of the organism, मतलब virus. Okay, go through it.